तो दोस्तों आज मैं आपको टॉप 35 साउंड इफेक्ट के बारे में यहाँ पे बताने वाला हूँ, जो कि आप अपने टिकटॉक वीडियोस के अंदर डाल के यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। और आपने टिकटॉक पे बहुत सारे वीडियोस देखा होगा जिनके अंदर यहाँ पे अलग अलग साउंड, जैसे कि यहाँ पे फनी वीडियो के अंदर यहाँ पे साउंड होता है, सैड वीडियो के अंदर यहाँ पे दोस्तों साउंड होता है दोस्तों। और यहाँ पे दोस्तों आपने अभी तो देखा होगा ट्रेंड चल रहा है दोस्तों गन शॉट वाला। अंकल जी थोड़ा दिमाग थोड़ी गिटिया में है क्या? कुड़ी कह रही सी मैंने प्यार कर दिया, मैं कह रही मेरे लिए वो सब कुछ है। तू पीछे क्या लगाने वाला कोई रोड साइड रोमिया नहीं है मैं। यानी कि यहाँ पे गन से यहाँ पे गोली मारी जाती है और यहाँ पे जो आवाज़ आती है दोस्तों वो साउंड इफेक्ट है। और इसके बाद यहाँ पे सरप्राइज सस्पेंस जो होता है दोस्तों, फिर इसके बाद यहाँ पे दोस्तों जो थप्पड़ लगाते हैं उसके बाद जो साउंड इफेक्ट आता है वो सारा वो साउंड आपको इस वीडियो में आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे मैंने टॉप 35 यहाँ पे अच्छे वाले यहाँ पे दोस्तों साउंड आपके लिए मैं यहाँ पे लाया हूँ दोस्तों। तो आप अपनी वीडियोज़ के अंदर यहाँ पे डाल के बहुत ही अच्छी यहाँ पे टिकटॉक वीडियो को बना सकते हैं दोस्तों। और यहाँ पे वीडियो के लास्ट में आपको बताऊँगा कि एक ही क्लिक के अंदर कैसे आप 35 जो यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ साउंड इफेक्ट वो एक ही क्लिक के अंदर आप डाउनलोड कर सकते हैं। वो वीडियो के लास्ट में आपको Motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Run. Oh no. तो दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको बताया टॉप 35 साउंड इफेक्ट, जो कि आप अपने टिकटॉक वीडियोस के अंदर यहाँ पे डाल के काफ़ी अच्छी यहाँ पे अपने टिकटॉक वीडियो को बना सकते हैं, चाहे वो सैड हो, फनी हो, जो भी हो। तो यहाँ आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना और साइड में बेल आइकन प्रेस कर लेना, ताकि हमारी जो आगे वीडियो आएंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल